Hello, good morning, friends. How are you all? Welcome to my channel again. So, it all starts from here, petrol station. And it is closed. लोनावाला स्टार्ट्स फ्रॉम हियर। पहले भी मैं दिखा चुका हूँ, पर मैं आज वहाँ नहीं जा रहा। आज मैं दूसरी जगह जा रहा हूँ। धीरे धीरे आपको बताऊँगा कहाँ जा रहा हूँ। तो मेरे को लोनावाला में भराना पड़ेगा पेट्रोल, क्योंकि यहाँ तो पेट्रोल स्टेशन बंद था। आज मैं जहाँ जा रहा हूँ वो जगह लोनावाला से आगे है। मज़ा आएगा वहाँ पे आज। बेसिकली वो एक सीनिक स्पॉट है जहाँ पे मॉर्निंग सनसेट और सनराइज के टाइम पे ज़्यादा अच्छा व्यू आता है। Camera is running. Yes, running. मैंने ड्रिफ्ट तो सेट ही नहीं किया। Yes, right name for this bike. Insanely right पे, insanely right पे। मैंने बताया कि मैं कहाँ जाता हूँ। आज भंडारी केव जा रहा हूँ, बुद्धिस्ट केव। ये लोनावाला से आगे, पुणे के पीछे वाले दोनों के बीच में। क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है। मेरा प्लांट है यहाँ, हाइड्रो पावर प्लांट। मैंने बताया यहाँ पे पूरी इलेक्ट्रिसिटी मिलती है इस एरिया में, इस प्लांट से। यहाँ पे लाइट कट भी बहुत होती है, तो ये मत सोचो कि प्लान बाजू में तो तुमको सब मिलेगा। वाह वाह वाह, क्या बात है। फोटो सेशन चल रहा है आज हर जगह।
सिटी कितनी अच्छी दिख रही है। कितना टाइम हो रहा है? 9:06। ओरिजिनल प्लान था 6 बजे निकलने का, उठा मैं लेट 2 घंटे। 8 बजे तैयार हुआ, सब करके 8:40 में निकलाऊंगा आई थिंक। यहाँ वैसे यूजुअली जाने देते हैं, पर अभी कंस्ट्रक्शन चल रहा है इसलिए शायद नहीं जाने दे रहे हैं। मेरे हिसाब से तो नहीं जाने दे रहे। और दोस्तों अब हम पहुंचने वाले हैं डेस्टिनेशन पे, भंडारा बुद्धिस्ट पे। दूसरा हिस्सा मैंने इसलिए काट दिया क्योंकि उसमें कुछ इंटरेस्टिंग नहीं था देखने के लिए। इतने बड़े बड़े बम्पर क्यों बनाते हैं यार ये लोग? वैसे भी ग्रेवल डाल देते होते हैं, मतलब पक्का मारने का प्लान बनाया हुआ है। ये पर जो केव्स है वो के यहाँ पे जाओ तो लोग आते नहीं, इसलिए मैं जा रहा हूँ। ये हमें LNT सर्कल से टर्न लेना है। ये रहा LNT सर्कल, यहाँ से हमें राइट टर्न लेना है तो हम पहुँच जाएंगे हमारे डूंगर वाली रोड पे। Go.
बुद्धिस्ट केव की तरफ बढ़ रहे हैं। इट्स वेरी रिमोट प्लेस है ये। ब्यूटीफुल। आवाज़ सुना एग्जॉस्ट की, क्या मस्त आ रही है। यहाँ पे ज़्यादा लोग आते नहीं हैं। मेरे सबसे तो गई है। ये अच्छी जगह है। जगह को एक्सप्लोर करूँगा आज। बहुत अच्छी जगह है, गाँव में। थोड़ी रोड्स बेटर हो सकती थी यहाँ पे, तो यहाँ पे ज़्यादातर लोग विजिट नहीं करते, शायद इस वजह से ना की हो। गाँव वालों का काम इसमें चल जाता है तो अच्छी बात है, नहीं चलता है तो रोड्स तो बेकार हैं। लोगों को दिखा रहा हूँ यहीं से टर्न लेना। यहीं से यहाँ पे थोड़ा संभल के कॉर्नर करना कोई भी। तो दोस्तों हम अपनी डेस्टिनेशन में पहुंच गए। केव ऊपर है, पर केव के लिए तो मैं आया ही नहीं था यहाँ पे, मैं तो ये व्यू के लिए आया था जो यहाँ पे है उसके लिए।